अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। जेबर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है नादर से नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त दोस्त है हुए अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं आपको दोस्तों मिलवाऊँगा। दोस्तों की ज़बानें आपने खुद सुननी है, कहाँ से आए हैं और किस जगह से हैं, कितने जानवर यहाँ से ख़रीदे हैं दोस्तों ने, और हमारा रवैया दोस्तों के साथ कैसे रहा है, दोस्तों ने यहाँ पे कैसे पाया है, ये आपको दोस्त मैसेज देंगे। आपने खुद दोस्तों की ज़बानें सुननी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये वही बीतल वाले जानवर है जो कल मैंने वीडियो अपलोड की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी डील हुई है। बंदा बैठा हुआ है सऊदी अरब में, मुनव्वर भाई, हमारा बलोच भाई है और ज़िला मुजफ्फरगढ़ का रहने वाले हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुजफ्फरगढ़ से ये हमारे दोस्त आए हुए हैं, मुनव्वर भाई ने भेजा है। और जो दोस्त आए हुए हैं ये मुनव्वर भाई को मैसेज देंगे यहाँ पे कैसे इन्होंने पाया है, जानवर कैसे मिले हैं, जो चीज़ देखी वही मिली या कोई रद्दो बदल हुआ या इनको कोई मायूसी मिली है, तो ये आपने खुद दोस्तों की ज़बानी सुननी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये वही 11 जानवर हैं जो कल मैंने आपको वीडियो में दिखाए थे, आप दोस्तों ने देखे भी होंगे अलबत्ता। और इनका सौदा मेरे साथ रात हुआ मुनव्वर भाई के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह वो इस वक्त सऊदी अरेबिया में रह रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कहा है कि मेरे बंदे आएंगे आपको पेमेंट और जानवर रिसीव करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जानवर है हमने ताए दर से चीज़ दी है। अल्लाह पाक दोस्तों के नसीब करे, हम भी दुआ गए। आप दोस्त से रिक्वेस्ट है आपने दुआ करनी है, अल्लाह पाक ने मजीद भी शौक़ अता करे और इन्हें रेज़ के हालात में से मजीद सफात फरमाए। आमीन। दुआएं मैं ले चलता हूँ आपको दोस्तों की तरफ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने दोस्तों की ज़बानी खुद सुननी है, दोस्त आपको मैसेज देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे दोस्त आए हुए अल्हम्दुलिल्लाह काबिल एहतराम, और ये हमारे सभी दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। जी उस्ताद जी कैसे हो, ठीक हो? शुक्र है अल्लाह का। सर नाम क्या है आपका? नियाज है। नियाज भाई कहाँ से बिलोंग करते हैं? जी मुजफ्फरगढ़ से। भजन कैसे यहाँ पे पाया है? बहुत अच्छा पाया है भाई, घर जैसा माहौल मिला है। बहुत मुनव्वर भाई को मिला है। जी मुनव्वर भाई को मैसेज देना चाहो जानवर कैसे जैसे वीडियो में देखिए वही मिले, रेट वगैरह सही है? बिल्कुल सही, महंगे तो नहीं है? नहीं। मुतमईन हो रेट के मुताल्लिक? बिल्कुल। मुनव्वर भाई को क्या मैसेज देना चाहते हो? बस ओके सही है। किसी जवान बंदे के पास भेजा या यहाँ पे आपको दिक्कत? नहीं कुछ भी नहीं हुआ। आप बिल्कुल इजी हो? इजी। जानवर ठीक मिले हैं? बिल्कुल सही। हमारा रवैया सही था आपके साथ? फुल प्रोटोकॉल। यहाँ पे किसी किस्म का दिक्कत परेशानी महसूस नहीं? कुछ भी नहीं हुआ। जी नियाज भाई शुक्रिया। जी हमारा ये मुनव्वर भाई के भाई खड़े हुए। अस्सलाम वालेकुम जनाब। नासिर अब्बास सर जी मेरा नाम है, मक्सी बलोच जी मुजफ्फरगढ़ से। जी माशाल्लाह जानवर अच्छे हैं और भाई का इखलाक भी अच्छा है। जी सर जैसे आए मिले हैं चाय शाय पिलाइए और अल्हम्दुलिल्लाह जानवर भी अच्छे बेच दिए हैं भाई ने, सही रेट पे दिए हैं। उससे भी थोड़ा बहुत कम कराएं लेकिन भाई ने बहुत ताउन अच्छा ताउन किया। जी रेट के मुताल्लिक मुतमईन हो सर? जी जी बिल्कुल। मुनव्वर भाई को क्या मैसेज देना चाहते हो, यहाँ पे कैसे पाया? बिल्कुल सही मिले हैं, जैसे दिखाए थे वैसे ही मिले हैं वीडियो में, और ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का, बेहतरीन जानवर। मुतमईन हो आप? हाँ जी बिल्कुल। यहाँ पे किसी किस्म की दिक्कत परेशानी महसूस नहीं? कोई परेशानी नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। जानवर के मुताल्लिक रेट के मुताल्लिक मुतमईन हो? हाँ जी बिल्कुल मुतमईन। मुनव्वर भाई को क्या मैसेज देना चाहते हो, किसी जवान बंदे के पास भेजा है यहाँ पे? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह नादिर भाई अच्छा खिलाक दिया है भाई ने, और सही बताया, जैसे बताया वैसे ही जानवर है। जी आने वाले दोस्तों को मैसेज देना चाहते? इंशाल्लाह आप राब्ता करें, जैसे जैसे भाई देख रहे हैं वीडियो, जी भाई से राब्ता करें और मुतमईन हो। जी सर शुक्रिया हमारे बलोच भाई अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारे दोस्त खड़े हुए। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। भाई साहब नाम क्या है, तारुफ करें? मोहम्मद नदीम। जी नदीम भाई कहाँ से? मुजफ्फरगढ़। जी अच्छा नदीम भाई ये हमारा और आपका सौदा कैसे हुआ और किस बंदे ने आपको भेजा, यहाँ पे आपने कैसे पाया है, ये थोड़ा मुनव्वर भाई को भी मैसेज दें, दोस्तों को भी। जी मुझे मेरे भाई ने भेजा, वो सऊदी अरब में रहते हैं। जी उन्होंने कहा कि आप जाएं नादिर भाई के पास, उनके पास ये बकरियाँ हैं मैंने देखी हैं। जी सर उनसे जाए कोई भाई मेरी डील हो गई है। जी आप उनसे जाकर मिलें। जी बस हम इधर आया मिले नादिर भाई से, नादिर भाई का इखलाक भी अच्छा है, उन्होंने जो चीज़ वीडियो में दिखाई थी वही दी है, हमें वही दी है। हाँ। अच्छा रेट में फिर भी डिस्काउंट हुआ है? हाँ। सर आपके आने की दीद हुई है? हाँ। अच्छा आपको कैसे लगा यहाँ पे, घर जैसा माहौल या दिक्कत परेशानी? तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं हुई, घर जैसा माहौल में। जी आपके जानवर में गुरदो बदल तो नहीं हुई भैया? मुतमईन हो? हाँ। मुनव्वर भाई को मैसेज देना चाहो? जी मुनव्वर भाई को यही मैसेज देना चाहूँगा कि भाई इस मरतबा उन्होंने मुझे किसी जवान के पास भेजा है। पहले भी आप आए थे किसी और के पास? जी आए थे। अच्छा और ये हमारे दोस्त पहले भी टेडी बकरियां लेकर गए थे किसी और फार्म से या मेरे पास आए थे पहले? नहीं किसी और फार्म पर। जी यहाँ पे मुतमईन हो आप? कोई दिक्कत परेशानी तो महसूस नहीं हो? नहीं। ये मुनव्वर भाई आप अपने भाइयों का मैसेज सुन रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह,
और दोस्त भी मुतमैन है, जानवर भी मैंने तहे दिल से दिए और अल्लाह पाक आपके नसीब करे। और ये आपका सका भाई खड़ा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। वालेकुम अस्सलाम भाई। भाई नाम क्या है? जुल्फकार अली भाई। जी जुल्फकार भाई, कैसे पाया यहाँ पे? अल्हम्दुलिल्लाह मुनव्वर भाई ने हमें भेजा है, वो सऊदी अरब में काम करते हैं, हम जो है इधर आए हैं मुजफ्फरगढ़ से। जी सर। और जैसे उन्होंने माहौल बताया उससे कहीं बेहतर मिला है माहौल, प्रोटोकॉल फुल प्रोटोकॉल और रेट के मुतालिक हम बिल्कुल मुतमैन हैं। जैसे उन्हें बताया उससे भी कम रेट पे हमें मिला है, माल अच्छा है, वही माल है जो मैंने मोबाइल में देखा था। जी सर, मुतमैन और रेट के मुतालिक जानूं में हर चीज़ बिल्कुल बिल्कुल मुतमैन है। किसी किस्म का यहाँ पे आपको डाउट तो नजर नहीं आया? किस्म का कोई परेशानी दिक्कत नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल हम मुतमैन होकर माल लेके जा रहे हैं। अच्छा, मुनव्वर भाई को क्या कहोगे? मुनव्वर भाई इसको ये कहेंगे भाई आपने जहाँ से भेजा किसी अच्छे बंदे के पास भेजा और बंदा बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह, हमें बहुत फुल प्रोटोकॉल मिला है। जी सर शुक्रिया। और अच्छी रब की ज़ात है, हम इंसानियत के नाते कर रहे हैं। अल्लाह पाक आपके नसीब करे, हम भी दुआ गए। मैं दोस्तों रिक्वेस्ट करूँगा वो भी दुआ करेंगे, अल्लाह पाक आपको मज़ीद भी शौकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। और ये दोस्तों की गाड़ी भी आई हुई है और गाड़ी के ऊपर साथ ही गिनती के एक एक करके हम लोड करेंगे, चाहेंगे यार। ये गाड़ी भी दोस्त खुद अपने लेकर आए हैं। मेरी आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट होती है कि अगर शौक रखना चाहते हो, जानवर खरीदना चाहते हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप डायरेक्ट नादर बलोच कोट फार्म से रजू करें, मेरे फार्म का खुद विजिट करें अल्हम्दुलिल्लाह। और हम भी दुआ गो, आप दोस्तों रिक्वेस्ट है आप भी दुआ करें, अल्लाह पाक ने मजीद भी शौक अता करे, अल्लाह पाक हमें भी शुक्र करे, अल्लाह पाक ने के नसीब करे। ये वही 11 जानवर काल वाले हैं और चाड़े नंबर 1 माशाल्लाह रेडर जा रहा है। और ये नंबर 1 ये सामने नादर बलोच गोड फार्म डेरा मेरा। और यहाँ पे ये सारे बकरियाँ बकरे अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल हर वैरायटी आप दोस्तों को मिलेगी। नंबर 2 पे ये माशाल्लाह, नंबर 3 पे ये रेज़ रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस रेज़ को रखना भी सवाब है, पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। और बड़ी बात यह है कि ये एक ही कलर में और एक ही नस्ल के जानवर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक मुनव्वर भाई के नसीब करे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक हमें भी शुक्र करे। ये देखिए माशाल्लाह। और नंबर तकरीबन 6 पे लोड हो गए, 6 जानवर, तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह पीछे भी खड़े हुए। और नंबर 7 पे ये जा रही है। और ये देखिए नंबर 7 और नंबर 8 नंबर 9 टोटल 11 जानवर है। और नंबर लास्ट पे ये जा रहा है। अब मुकम्मल जानवर लोड हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये गाड़ी नंबर है 2699। हाँ ये 2699 99 ये गाड़ी नंबर है W2699। मैं उम्मीद करता हूँ हमारे दोस्तों का मैसेज, हमारे दोस्तों के जानवर, हमारी बातें, हमारी वीडियो आप दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर बलोच कोट फार्म को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो आसानी बसूलत आप दोस्तों तक हमारी वीडियो की रसाई होती रहे। तो इस वक्त हम आप दोस्तों इजाज़त चाहेंगे इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी तो जल्द अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ होगा। इस वक्त दीजिए, जब अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर बलोच कोट फार्म।